नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो ज्योत्ना पवार या यूट्यूब चॅनलमध्ये आपल्या सर्वांचे मनापासून स्वागत आहे आज आपण इयत्ता सातवीच्या वर्गाची हिंदी या विषयाची द्वितीय घटक चाचणी प्रश्नपत्रिका उत्तरांसहित अभ्यासणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकूण वीस गुणांची आहे पा विद्यार्थी मित्रांनो जर तुम्हाला सातवीच्या वर्गाच्या इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका अभ्यासायच्या असतील तर आपल्या डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये इयत्ता सातवी प्रश्नपत्रिका प्लेलिस्ट देण्यात आलेली आहे ती प्लेलिस्ट पाहा आणि इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिकेंचा देखील सराव करा प्रश्न पहिला अ रिक्त स्थानो की पूर्ती कीजिये तीन अंको प्रश्न एक सारा जग शिक्षा मय हमने सोचा मन में दो मेरे लिए हरे रंग के घोडे का प्रबंध करो तीन क्रोधित होकर उस चित्रकार ने सेट से सभी चित्रो के पैसे मांगे प्रश्न पहिले मेसे ब प्रश्न नीचे लिखे वाक्य किसने किससे कहे हैं दो अंकों के लिए पहला वाक्य तुम्हारे चित्रों में सचमुच बहुत कमी हैं उत्तर बीरबल ने चित्रकार से कहा है दूसरा वाक्य चित्र ठीक नहीं है दोबारा बनाकर लाओ सेठ ने चित्रकार से कहा है प्रश्न दूसरे में से अप्रश्न कथन के सामने सही या गलत लिखो दो अंकों के लिए एक रोगी से अधिक बातें न करें सही दो बीरबल के न्याय से बादशाह अकबर बहुत खुश नहीं हुए गलत प्रश्न दूसरे में से ब प्रश्न निम्नलिखित शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग करो दो अंकों के लिए एक है सुहानी आज की हवा बहुत सुहानी है दो अस्पताल मेरे घर के पास अस्पताल है प्रश्न तीसरे में से अप्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्यों में लिखो तीन अंकों के लिए तीन प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने हैं पहला प्रश्न अस्पताल में कौन कौन सी सूचनाएं प्रदर्शित की गई है एक रोगी से अधिक बातें न करें शांति बनाए रखें छोटा परिवार सुखी परिवार दूसरा प्रश्न जग ने किसकी शक्ति को पहचाना है उत्तर जग ने पुस्तक और कलम की शक्ति को पहचाना है तीसरा प्रश्न भाषा का क्या अर्थ है उत्तर भाषा का अर्थ है सार्थक शब्दों का व्यवस्थित क्रमबद्ध संयोजन प्रश्न तीसरे में से ब प्रश्न निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखो दो अंकों के लिए दुर्जन सज्जन और दूसरा है पुराने नए प्रश्न तीसरे में से क प्रश्न निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर लिखो दो अंकों के लिए कला कलाए भाषा बाशा, भाषाएं प्रश्न चौथा चार अंकों के लिए है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखो पहला प्रश्न घोड़े के मालिक की शर्तें लिखो उत्तर घोड़े के मालिक ने दो शर्तें रखी पहली शर्त यह थी कि घोड़े को लेने बादशाह को स्वयं आना होगा दूसरी शर्त थी कि जब घोड़े का रंग दूसरों से अलग है तो घोड़े को देखने का दिन भी अलग होना चाहिए यानी सप्ताह के सात दिनों के अलावा आप घोड़े को किसी भी दिन देख सकते हैं दूसरा प्रश्न भाषा समृद्ध कैसे होती है उत्तर एक भाषा में दूसरी भाषा के आने से भाषा समृद्ध होती है कुछ भाषाओं के शब्द किसी भी अन्य भाषा से मित्रता कर लेते हैं और उन्हीं में से एक बन जाते हैं इस प्रकार अनेक के शब्दों के आने से हमारी भाषा समृद्ध होती है पा विद्यार्थी मित्रांनो या ठिकाणी आपण यत्ता सातवीच्या वर्गाची हिंदी या विषयाची प्रश्नपत्रिका अभ्यासली व्हिडिओ आवडल्यास व्हिडिओला लाईक करा आणि चॅनलला सबस्क्राईब करून ठेवा जेणेकरून यापुढचे जे नवनवीन शैक्षणिक व्हिडिओ मी यूट्यूबवर टाकेन त्याची नोटिफिकेशन अगोदर तुमच्यापर्यंत पोहोचेन